चलो आ जाओ। तो हमारा थार आ रहा है, ये देख सकते हो गाइस किस तरीके से आ रहा है। इधर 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 निकला है, इधर इधर। ये देख सकते हो यार किस तरीके से हमारा थार चल रहा है। वाह, ये तो ड्रिफ्ट भी मार रहा है। घूमने जा रहे हैं गाइस। वाह, ये देख लो। उधर चलो दो। कितना धुआं धुआं हो रहा है गाइस, देख सकते हो। अरे यार, आज तो हमारा यार ट्यूशन छुट्टी है यार। क्यों, आज छुट्टी है ना? तुम्हारा भी, और तुम्हारा भी छुट्टी है, तुम्हारा भी छुट्टी है। तो आज सबका छुट्टी है यार। ये काम करते, आज हम लोग कहीं घूमने के लिए मस्त घूम के आते हैं। क्या बोलते हो? चलते घूम के आते, ठीक है। लेकिन घूमने तो जाएंगे यार, लेकिन तो यहाँ पर तो हमारा ट्रैक्टर, फिर अकेले यहाँ पे ट्रैक्टर को छोड़ दोगे तुम लोग? यहीं पे छोड़ दोगे? तो ठीक है, तो ये काम करते हैं, हम लोग ट्रैक्टर को यहीं पर छोड़ देते हैं और ये थार को और ये दोनों ट्रक को हम लोग लेके चलते हैं, ठीक है। तो चलो ट्रैक्टर को यहीं पे हम लोग छोड़ देते हैं। चलो आ जाओ, चलो घूमने चलो। वाह, ये देख सकते हो किस तरीके से हम लोग घूमने जा रहे हैं गाइस। वाह, ये देख लो। उधर चलो दो। कितना धुआं धुआं हो रहा है गाइस, देख सकते हो। तो हमारा थार आ रहा है, ये देख सकते हो गाइस किस तरीके से आ रहा है। इधर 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 निकला है, इधर इधर। ये देख सकते हो यार किस तरीके से हमारा थार चल रहा है। वाह, ये तो ड्रिफ्ट भी मार रहा है। अरे रे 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 रे, तुम लोग यहाँ पे, हम लोग तो आ गए, लेकिन यार हम लोग तो यहाँ पे ट्रैक्टर छोड़ के गए थे ना यार। लेकिन हमारा ट्रैक्टर तो यहाँ कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। कौन ले गया यार हमारा ट्रैक्टर? हमारा ट्रैक्टर यार चोरी हो गया। चोरी हो गया ना? क्या बोलते, चोरी हो गया हमारा ट्रैक्टर? हाँ। अरे यार, हमारा ट्रैक्टर तो चोरी हो गया। अब कैसे ढूंढेंगे हम लोग हमारा ट्रैक्टर? पता नहीं किधर लेके गया। देखो इधर निशान वगैरह है क्या लेके जाने का कहीं पर? देखो इधर, देखो देखो तो रौनक, इधर गया है? उधर गया है क्या? अरे उधर तो एक ऑटो है, ऑटो वाले से पूछते हैं। चलो तो चलो ऑटो वाले से पूछते हैं। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, यहीं पे रुको। ऑटो वाले, तुमने हमारा ट्रैक्टर देखा है क्या? हम लोग वहाँ पर पार्क करके गए थे। अरे यार, ये तो कुछ बोल नहीं रहा है। रौनक, क्या करोगे यार? ये तो ट्रैक्टर वाला भी नहीं बोल रहा है। अब क्या करोगे? कैसे ढूंढोगे ट्रैक्टर? एक काम करते हैं, जिधर से गया है ना चक्का ट्रैक्टर का, उधर चलते हैं, मिल जाएगा। क्या बोलते हो? तो यार यहाँ पे देखो, ये रहा, ये चक्का का निशान इधर है ना। लगता है कि इधर गया हुआ है, ये साइड गया हुआ है। तो हम लोग इधर चलते हैं। आ जाओ, हमको वहाँ जाना। चलो आ जाओ, ढूंढते हैं यार। चलो चलो, कहाँ पर है ट्रैक्टर यार? चलो ढूंढते हैं यार, ट्रैक्टर कहाँ पर है? चलो ढूंढते हैं यार, ट्रैक्टर कहाँ पर हमारा ट्रैक्टर है? अरे इधर तो नहीं मिल रहा है, हो सके इधर होगा। अरे रुको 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 रुको, रुक जाओ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो एक डॉल है, इसको पूछते हैं। हाँ। डॉल, तुमने एक ट्रैक्टर को देखा है क्या? हमारा ट्रैक्टर चोरी हुआ है ना? कौन सा कलर था? व्हाइट कलर का ट्रैक्टर था। तो तुमने व्हाइट कलर का ट्रैक्टर देखा है क्या? अरे ये तो कुछ बोल ही नहीं रही है। एक काम करते हैं, इधर थोड़ा देख लेते हैं, इतना दूर आ ही गया है तो क्या। चलो यहाँ अच्छे से उतरना। अरे अरे अरे, रुक जा। ये देखो, ये क्या, हमारा ट्रैक्टर तो यहाँ पर है। लगता है चोर ने हमारे ट्रैक्टर को यहाँ पर लेके आ गया था। चलो इसको लोड कर देते हैं हम लोग इस थार में, उसके बाद लेके चलते हैं इसको। चलो इसको लोड कर दो थार में, ट्रैक्टर को। डाला को उस ट्रक में कर देते हैं। तो डाला को वहाँ पर कर दिए और ट्रैक्टर को थार में कर दिए। चलो अब वापस लेके चलते हैं, हम लोग वापस चलते हैं जहाँ हम लोग ट्रैक्टर रखे थे। चलो आ जाओ। रुक जा। आ जाओ। अरे आ जाओ, ट्रैक्टर को यहीं पे छोड़ देते हैं। अब ट्रैक्टर यहीं पे उतर जाओ। तो ट्रैक्टर को हमने यहाँ पर उतार दिया है। ये देख लो हमारा ट्रैक्टर। अब हमारा ट्रैक्टर कोई भी चोरी नहीं कर सकता।
सो गाइस हमारा ट्रक निकल चुका है। अब हमारा थार वापस आ रहा है, फिर से यहाँ पर निकालेगा एक और ट्रक को। चलो ये देख लो, ये आ चुका है गाइस हमारा थार। यार लेकिन हमारा थार तो अब इसके अंदर नहीं जा पा रहा है, काफी ब्रिज छोटा है ना। तो यार हम लोग इसको कैसे निकालेंगे यार, क्या करें? तो क्या करें यार, कैसे निकाले हम लोग इसको? थार तो हमारा पहुंच नहीं रहा है। ये ट्रैक्टर से निकाल लो। ट्रैक्टर से निकल जाएगा? निकल जाएगा। तो ट्रैक्टर से निकालते हम लोग। तो थार को थोड़ा आगे ले लो तुम, निकालो। ये आगे चला गया। रौनक कहाँ है? रौनक अपना ट्रैक्टर लेके आओ, हम लोग इसको निकालेंगे, लेकिन पीछे बैक करना पड़ेगा, बैक करके लेके आओ। तो यहाँ पे रौनक लेके आ रहा है ट्रैक्टर गाइस, देख सकते हो। और हम लोग इससे निकालेंगे फंसे हुए मॉन्स्टर ट्रक को और टेम्पो को, ये देख सकते हो। कम ऑन रौनक, चलो लेके चलो। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस हमारा ट्रैक्टर यहाँ पर आ चुका है। अब हम लोग मॉन्स्टर ट्रक से जॉइंट कर देंगे इस ट्रैक्टर को। तो यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से जॉइंट कर रहा है रौनक यहाँ पर मॉन्स्टर ट्रक को, देख सकते हो गाइस। ये जॉइंट कर दे रहा है, वाह गाइस। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो जॉइंट कर दिया है मॉन्स्टर ट्रक से ट्रैक्टर में, और ट्रैक्टर खींचेगा इसको। चलो कम ऑन, ये देख सकते हो। तो यहाँ पे यार किस तरीके से निकाल रहा है मॉन्स्टर ट्रक को हमारा ट्रैक्टर, देख सकते हो यार, वाह। चलो रौनक निकालो। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस किस तरीके से ट्रैक्टर लेके जा रहा है इस पलटे हुए मॉन्स्टर ट्रक को, और यहाँ पे लाके छोड़ दिया मॉन्स्टर ट्रक को हमारा ट्रैक्टर। चलो अब बैक करो, अब हमें ऑटो को भी निकालना है। चलो तो ये ट्रैक्टर फिर से हमारा आ रहा है, हाँ हाँ हाँ, बैक ले लो ट्रैक्टर, बैक ले लो रौनक। तो यहाँ पे ट्रैक्टर हमारा बैक हो गया है, देख सकते हो। अब एक और फंसा है, इसको भी निकालना है। चलो इसको भी निकालो। अरे सेठा तुम साइड हो जाओ ना। तो यहाँ पर एक और उसमें, तो यहाँ पे फिर से जॉइंट कर दिया है एक मॉन्स्टर ट्रक को, और इसको किस तरीके से खींच रहा है यहाँ पर देख सकते हो गाइस। ओ ये तो किस तरीके से ट्रैक्टर ने निकाल दिया हमारे एक और मॉन्स्टर ट्रक को, देख सकते हो। कम ऑन रौनक, ये देख सकते हो गाइस किस तरीके से निकाल दिया हमारे ट्रैक्टर ने इस मॉन्स्टर ट्रक को, वाह, ये देख सकते हो। तो अब गाइस हम लोग बांध देते हैं इस टेम्पू में। अब इस टेम्पू को भी बाहर निकालना है। चलो खींचो रौनक। तो ये देख सकते हो टेम्पू को किस तरीके से हम लोग खींच के बाहर निकाल रहे हैं। वाह यार रौनक, इस देख सकते हो किस तरीके से हमारे ट्रैक्टर ने यहाँ पर निकाल दिया है। इसको भी यहाँ पर लाके छोड़ देते हैं। यार ये तो यहाँ पे आसानी से हम लोग निकाल दिए, बहुत मेहनत लगा निकालने में। अब हमारा ब्रिज देख सकते। सो गाइस यार हमारा ब्रिज तो पूरा क्लियर हो चुका है, अब हम लोग आसानी से इससे निकल सकते हैं। चलो जेसीबी निकल जाओ इसमें। तो यार हमारा जेसीबी निकल रहा है, यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से यार, वाह। चलो जेसीबी, तो इस तरीके से जेसीबी भी हमारा गाइस निकल रहा है, और ये निकल चुका है हमारे ब्रिज से।